Okay, good afternoon, student. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Yes. Let me tell what we discussed in last lecture. Sir, applications वही थे sir. Yes, applications of application of multiple integration we already started. Okay, and in that we already completed our area. Okay, which is the one of the application of the multiple integration. Yes, sir. Okay, so today we are going to discuss about the application of multiple integration as a volume of that surface of that region. Okay, so first we discuss about the volume of the that region, and then we go for the second part of our unit, that is the improper integral. Okay, improper integral we will discuss in this today's session. So first we are going to discuss about the volume. So you can see on your screen, in last lecture we have completed this application of double and triple integration. We have done many examples for that. Okay, several examples for about किए थे हमने, है ना? Okay, so we done it, and now first I want to discuss the theory for that volume before start to discuss volume. So there are two formula for the volume. If you want to go with the triple integration, then the formula for the volume is V is equal to triple integration के अंदर 1 dv. Okay, so this is the formula for the volume of that solid region. Okay, and if you replace dv by dx, dy, dz, or there are many possibilities are there. Okay, so you can write down that dx, dy, dz, dy, dx, dz, dz, dy, dx. Okay, there are many possibilities are there. And if you go with the cylindrical coordinates, then the volume formula will be V is equal to triple integration over V r dr d theta dz due to the cylindrical coordinates. Here r represents the Jacobian of that coordinates, and V is equal to triple integration of V r square sine theta dr d theta d phi, which is the volume formula for the spherical coordinates, and r square sine theta is the Jacobian for the spherical coordinates. So this is the formula number 1 for the volume. And second formula, if you want to go with the double integration, then double integration over s z dx dy is the formula for the volume of that solid region. Okay, and yahan pe dekho double integration over s, you can replace z by f of xy also, so f of xy dx dy. Or if you go with the polar coordinates, then V is equal to double integration over V or S. Okay, yeah, Z into R into dr d theta. So both you can use in your examples. So is there any doubt, any question in these formulas? Sir, Z है उसकी जगह आप X ले और Y और Z की लिमिट ले तो भी चलेगा ना? तो यहाँ पे आपको फिर यह ऑर्डर चेंज करना पड़ेगा, है ना? जो भी इनर आप ओपन करते हो यहाँ पे रख सकते हो. क्लियर? यस, है ना? ओके, सो नेक्स्ट वी गो फॉर द एग्जांपल. सो फर्स्ट एग्जांपल वॉल्यूम, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर. अब हमको पता है कि हाउ यू कैन ड्रॉ द वॉल्यूम इन योर 2D ग्राफिक्स. सो यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करना चाहूँ, रिप्रेजेंट करना है मुझे स्फीयर को, तो हाउ वी कैन ड्रॉ इट. सो यहाँ पे दिस इज योर एक्स वाई एंड जेड एक्सिस. सो इफ यू ड्रॉ द स्फीयर हियर, सो स्फीयर 2D में तो बहुत ही मुश्किल है ड्रॉ करने के लिए, बट वी कैन डिनोट इट बाय दिस वे. ओके, ये थोड़ा इसी तरीके से हम स्फीयर दिखाते हैं ना 2D में. ये सर्कल नहीं है, दिस इज द स्फीयर. ओके, so this is the formula for that sphere is x square plus y square plus z square is equal to a square. means उसका center 0 0 0 है, उसका जो radius है, means उसका जो region बन रहा है वो a square तक जा रहा है. so this is our given statement. अब मुझे sphere का volume find करना है, तो उसकी formula आपको पता है, what is the volume of the sphere? आप बचपन से पढ़ते आए हो, क्या होगा? 4/3 π r³. यस, 4/3 π r³. ओके, 4/3 π r³. लेकिन व्हाट इज अवर r हियर?
r इज इक्वल टू a ना, यहाँ पे रेडियस कितना है a, तो a क्यूब, सो दिस इज अवर आंसर। अभी आपको पता है लेकिन हाउ वी कैन डिराइव दिस आंसर फ्रॉम द मल्टीपल इंटीग्रेशन, सो वी गो थ्रू द मल्टीपल इंटीग्रेशन। ओके एवरीबॉडी? यस यस सर। ओके अब यहाँ पे देखो, तो सबसे पहले v इज इक्वल टू, अब जो मेरी फॉर्मूला है, आई एम गोइंग विद द ट्रिपल इंटीग्रेशन फॉर दिस एग्जांपल, तो यहाँ पे ट्रिपल इंटीग्रेशन वाली अगर फॉर्मूला यूज करूँ तो क्या हो जाएगा, v इज इक्वल टू ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर v dv। ओके अब यहाँ पे मैंने dv के थ्रो में सबसे पहले ऑर्डर फिक्स किया, तो मेरा ऑर्डर मैंने क्या फिक्स किया है, dz dy dx, आप कोई भी ऑर्डर ले सकते हो, अकॉर्डिंगली आपकी लिमिट्स आपको डिफाइन करना है। तो z यहाँ पे देखो, तो z को यहाँ से सब्जेक्ट बनाऊंगा, तो यहाँ पे z square is equal to क्या हो जाएगा, a square minus x square minus y square हो जाएगा, yes or no? Yes sir। और यहाँ पे z को ही मुझे चाहिए तो plus और minus square root a square minus x square minus y square, yes or no? Yes sir। Okay। अब यहाँ कहीं पर भी कोई restriction दिया है स्टेटमेंट में कि आपको एक ही क्वाड्रेंट को फॉलो करना है या फिर कोई एक ही पार्ट आपको लेना है, ऐसा कुछ बोला है? हेमिस्फीयर ऐसा कुछ नहीं बोला हुआ है। ओके दैट मींस यू हैव टू फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द फुल स्फीयर। तो फुल स्फीयर जब करना है तो जेड एक्सिस पे आप देखेंगे तो वो नेगेटिव टू पॉजिटिव जाएगा, यस और नो? यस सर, है ना। तो यहाँ पे उसकी लिमिट हुई देखो, माइनस स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर टू स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर। ओके सो दिस इज द लिमिट ऑफ जेड। नाउ इफ यू थिंक अबाउट द लिमिट ऑफ वाई, सो वाई के लिए अगेन क्या होगा, सो वाई के लिए आपको पहले तो जेड से आपको प्रोजेक्शन लेना पड़ेगा, दैट मीन्स जेड इज इक्वल टू जीरो करो स्टेटमेंट में जो गिवन इक्वेशन में उससे, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर होगा। तो x square plus y square is equal to a square, अगर आप 2D में देखेंगे तो this is the circle with center 0, 0 and radius है, तो यहाँ से तो हमारा example repeat हो गया, yes or no? Yes sir। है ना, तो यहाँ पे आपने horizontal strip, sorry vertical strip लिया है क्योंकि dy dx fix किया है ना, तो vertical strip आप लेंगे तो what is the limit of y, y की लिमिट क्या होगी, प्लीज मूट योर सेल्फ स्टूडेंट, यस थैंक यू। ओके सो व्हाट इज द लिमिट ऑफ y, y की लिमिट क्या होगी 2d में, अब हम चले गए ना अब तो 2d में, x square plus y square is equal to a square, तो y की लिमिट क्या होगी, a square minus माइनस स्क्वायर रूट a square minus x square to पॉजिटिव स्क्वायर रूट a square minus x square, yes or no? Yes, sir. Yes. है ना, तो ये हो गया y का लिमिट, तो यहाँ पे वही लिखा हुआ है, एंड x के लिमिट के लिए दिस इज योर माइनस वन एंड दिस इज योर वन, तो आप सॉरी यहाँ पे a है, सॉरी ये a है, तो a माइनस a टू a हो जाएगा, सो यहाँ पे a स्ट्रिप को यहाँ खींच के ले आएंगे, सो यहाँ माइनस a से स्टार्ट करके पूरे घुमाते हुए आपको a तक ले जाना है, दैट इज द लिमिट ऑफ x, सो माइनस a टू a, क्लियर एवरीबडी? बट इट Sir. I want confirmation. Please confirm yourself, everybody. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Okay. Now we go for next step. Okay. Yes, sir. Yes. Thank you. अब यहाँ पे देखो one है, तो one का यहाँ पे integration क्या होगा? Z होगा. So यहाँ पे मेरा Z हो गया minus square root to a square minus x square y square to positive square minus x square to y square dy dx as it is. तो यहाँ पे हम जैसे ही substitute करेंगे तो first square root माइनस माइनस प्लस करके सेकंड्स पर तो टू टाइम्स हो जाएगा, यस और नो? यस सर। तो ये टू मैंने बाहर ले लिया, अब टू मेरा मिल गया है मुझे यहाँ पे बाहर, सो माइनस ए टू ए स्क्वायर इंटीग्रेशन माइनस स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर टू पॉजिटिव स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे ये, अब मुझे डीवाई डी एक्स से सॉल्व करना है, तो ये तो मेरा कॉन्स्टेंट टर्म है, उसके लिए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, यस, तो यहाँ पे मैं इसकी जगह पे बी स्क्वायर ले लूँ तो चलेगा कि नहीं? यस सर, है ना, तो यहाँ पे देखो नेक्स्ट स्लाइड में मैंने उसको बी स्क्वायर लिया हुआ है, देखो यू कैन सी हियर, ये सिंपलिसिटी के लिए, अगर आप ऐसे ही रख के चलते हो तो पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू बी स्क्वायर ले लिया, तो मैंने वी इज इक्वल टू मेरा यहाँ से स्टार करूँ तो टू एज इट इज
माइनस ए टू ए एज इट इज. अब जो लिमिट है तो मैंने इसकी जगह पे ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर की जगह पे मैंने बी स्क्वायर लिया है, तो स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर क्या होगा, बी होगा कि नहीं? यस सर. तो यहाँ पे आगे में माइनस लगाऊ तो माइनस होगा, अगर मैं प्लस लगाऊ तो प्लस होगा. ओके सो यहाँ पे देखो माइनस बी टू बी हो जाएगा अंदर की लिमिट, स्क्वायर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइड dx इस हिसाब से. अब देखो थोड़ा सिंपल फॉर्म आ गया, जो हम आप जानते हो जो फॉर्मूला वही फॉर्म आ गया. ओके अब यहाँ पे देखो पहले में तो मैंने सिमेट्रिसिटी यूज नहीं किया, अगर सिमेट्रिसिटी यहाँ पे यूज करता तो सीधा ये जो टू है ना वो मुझे यहाँ सीधा मिल जाता. यहाँ पे कैसे सिमेट्रिसिटी यूज करते हैं, तो माइनस ए टू ए है ना, या फिर कोई भी नेगेटिव और पॉजिटिव लिमिट है यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ भी कोई भी वेरिएबल है फॉर एग्जांपल एक्स, और उसका सिमेट्रिक है मीन्स अगर उसको काटे तो दोनों साइड पे सेम, जैसे हमने फोर टाइम्स किया था ना सर्कल के लिए है ना, ऐसे ही अगर इसमें आपको सिमेट्रिसिटी यूज करना है तो टू टाइम्स करके जीरो टू ए करते थे कि नहीं, कर सकते हैं ना? यस सर. यस है ना, तो वो यहाँ जेड के लिए भी आप ऑपरेट कर सकते थे, लेकिन मुझे दोनों कॉन्सेप्ट आपको समझाना था इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं किया, लेकिन आई एम डूइंग इन फॉर जेड. ओके तो यहाँ पे देखो जेड के लिए सॉरी वाई के लिए, वाई के लिए मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, तो टू तो ऑलरेडी था मेरा, दूसरा टू आएगा तो फोर हो गया, माइनस ए टू ए हो गया. अब देखो माइनस बी टू बी था उसका मेरी आधा लिमिट कर दिया मैंने, हाफ लिमिट जीरो टू बी कर दिया, और यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया, सो जीरो टू बी स्क्वायर रूट बी स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइड डी एक्स. सो इज देयर एनी डाउट अप टू हियर? नो डाउट सर. व्हाट अबाउट अदर्स? नो डाउट सर. नो डाउट सर. ओके नेक्स्ट यहाँ पे चलेंगे, तो फोर इंटीग्रेशन माइनस ए टू ए यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑलरेडी हो चुका है, तो यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक. ओके अब स्क्वायर रूट इंटीग्रेशन स्क्वायर रूट ए स्क्वायर सॉरी हाँ यस ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स होता है तो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट? एक्स बाई टू रूट ओवर अंदर जो लिखा है वो प्लस ए स्क्वायर बाय फोर ए स्क्वायर बाय टू होगा ना, फोर क्यों होगा? हाँ सॉरी टू यस सर टू होगा यस साइन इनवर्स और ये रूट के अंदर जो है वो एक्स बाय ए. ओके एक्स बाई ए होगा, रूट के अंदर पूरा नहीं आएगा यहाँ पे एक्स बाई ए. ओके तो ये फॉर्मूला यहाँ पे हाँ, तो इज इट करेक्ट एवरीबॉडी, इज इट ट्रू? यस सर. है ना, तो वही फॉर्मूला हम वाई के लिए यहाँ पे ऑपरेट करेंगे, तो वाई के लिए करेंगे तो क्या होगा, देखो बी स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर है तो ए की जगह पे बी एंड एक्स की जगह पे वाई इसमें रिप्लेस करो तो क्या होगा, देखो वाई बाई टू स्क्वायर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स वाई बाई बी एंड जीरो टू बी डी एक्स हो जाएगा. एवरीबडी अंडरस्टैंड? यस. ओके अब यहाँ से मैं यहाँ लिख रहा हूँ ऊपर, देखना ऊपर लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे मेरा फोर तो ऑलरेडी है माइनस ए टू है मेरे पास, और वाई बाई टू में पहले मुझे बी को सब्सटीट्यूट करना है, तो पहले बी बाई टू हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ बी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर हो गया प्लस बी स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स बी बाई बी हो गया माइनस, अब जीरो रिप्लेस करना है वाई की जगह पे, तो ये तो टोटली जीरो हो गया, अब यहाँ पर भी मुझे जीरो रिप्लेस करना है तो बी स्क्वायर बाई टू इंटू साइन इनवर्स जीरो है ना, क्योंकि बी जीरो बाई बी हो जाएगा सो जीरो. सो व्हाट इज रिमेनिंग टर्म एनीबडी? यहाँ पे देखो ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा जीरो, ये तो ऑलरेडी जीरो है, तो ये सिर्फ यही टर्म बाकी बचेगा कि नहीं एवरीबडी? यस है ना. यस तो यहाँ पे देखो फोर टाइम्स यहाँ पे मुझे मिलेगा फोर टाइम्स यहाँ पे माइनस ए टू ए, अब बी स्क्वायर बाई टू तो मेरा एज इट इज रहेगा, अब साइन इनवर्स बी बाई बी तो साइन इनवर्स वन हुआ, तो साइन इनवर्स वन की वैल्यू क्या होगी? वेरी गुड पाई बाई टू डी एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे आपको सीधा मिलेगा फोर फोर कैंसल होके, और यहाँ पे आपको देखो इस तरीके से लिखेंगे तो भी चलेगा, टू टू पहले कैंसल करो तो यहाँ पे टू बचा माइनस ए टू ए बी स्क्वायर पाई बाई टू डी एक्स हो जाएगा. सो इज देयर एनी डाउट इन सॉल्विंग ऑफ वाई? नो डाउट सर. ओके एवरीबडी नो डाउट? नो सर.
सो यहाँ पे अगेन 2 कैंसिल आउट, सो यहाँ पे पाई आउटसाइड ले लिया, माइनस ए टू ए, यहाँ पे देखो b square की जगह पे हमने क्या लिया, तो वो भी वापस सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पे a square minus x square वापस आ गया dx। अब यहाँ से तो हमको बहुत अच्छी तरीके से आता है, तो यहाँ पे देखो अगेन यहाँ पे सिमेट्रिसिटी यूज करूँ तो यहाँ पे 2 टाइम्स हो जाएगा, सो 2 into pi a square का विथ रिस्पेक्ट टू x क्या होगा a square x, x square का हो जाएगा x cube by 3, so 0 to a करना है मुझे, आधा कर दिया मैंने 0 to a। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 2 pi as it is, यहाँ पे एक क्यूब हो गया माइनस एक क्यूब बाई थ्री माइनस जीरो पे तो दोनों ही दोनों जीरो, तो यहाँ पे टू पाई इंटू एक क्यूब माइनस एक क्यूब बाई थ्री, सो टू एक क्यूब बाई थ्री आएगा एवरीबडी, सो फोर पाई एक क्यूब बाई थ्री। सो इज देर एनी डाउट एनी क्वेश्चन इन दिस एग्जाम्पल एनीबडी? नो डाउट सर, नो डाउट सर। Okay, I think you already done this type of example in 12. किया था ना? लेकिन आप दूसरी तरीके से। Okay, next चलो next example. Find the volume. Hello. हाँ yes yes बेटा। Hello sir. हाँ बोलो। वो आगे का ना example का। Sorry? आगे का page इससे। हाँ इससे आगे का page yes. Any doubt बेटा? No sir, clear doubt. Okay. So can we go ahead? आगे बढ़े? Yes sir. Okay. चलो. Next example. Find the volume common to the cylinder x square plus y square is equal to a square and x square one minute. Yes. X square plus z square is equal to a square. तो यहाँ पे दो cylinder दिए हुए हैं. तो दो सिलेंडर जो है उसके कॉमन रीजन आपको फाइंड करना है। तो अगर मैं यहाँ पे 2D में फिगर ड्रो करने के लिए ट्राई करूँ तो दिस इज लाइक दिस, आप यहाँ पे देख सकते हो कि कैसी सिचुएशन होगी, उसके बाद मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाता हूँ। सो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर, तो यहाँ पे इस टाइप का एक सिलेंडर आएगा। ओके, दूसरा जो है वो आपका इस टाइप का सिलेंडर आएगा। ओके, तो यहाँ पे देखो दोनों के इंटरसेक्शन वाला पार्ट आएगा, मीन्स ये पार्ट। ओके, अगर आपको 3D में देखना है तो आई कैन स्विच माय स्क्रीन टू दी अदर सॉफ्टवेयर, एक सॉफ्टवेयर है जो आप यूज कर सकते हो। यस पार्थ, हेलो, एनी प्रॉब्लम? यस यस बोलो सर। एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर वाला है सिलेंडर? हाँ, तो कौन से एक्सिस पर आएगा वो कैसे मालूम पड़ेगा? z = 0 तो y x क्वाड्रेंट होगा ना सर, तो वो xy क्वाड्रेंट होगा। यस सर, xy क्वाड्रेंट में तो वो आपने एक्सिस पे क्यों लिया? मींस अगर आप देखो, आप फॉर एग्जांपल y = 0 है, ओके, तो यहां पे दिख रहा है मेरा स्क्रीन दिख रहा है? यस सर, यस। यहां पे देखो हमारा फर्स्ट इक्वेशन क्या था, किसी को याद है? x square plus y square equal to a square था ना? ओके, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ a square, मैं तो सिर्फ आपको शेप दिखा रहा हूँ, मैंने वो परफेक्ट नहीं ड्रॉ किया है ना, शेप देखो आप, शेप जो है वो यहाँ पे जो पूरा आया वो यहाँ पे इस तरीके से फर्स्ट शेप आया, दिख रहा है एवरीबडी? ये सिलेंडर डन, यस सर, है ना? ओके, अब यहाँ पे a इज इक्वल टू 1 उन्होंने फिक्स किया है, अगर आप उसको चेंज करेंगे तो अकॉर्डिंगली वो भी चेंज हो जाएगा। ओके, सेकंड इक्वेशन कौन सा था हमारा? x स्क्वायर प्लस z स्क्वायर स्क्वायर प्लस z स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर। सॉरी सर, हाँ, यस, सॉरी सर, थोड़ा लेट हो गया सर। नो प्रॉब्लम विजय। ओके, सो यू कैन सी हियर, ओके, व्हाट इज द इंटरसेक्शन रीजन, दिख रहा है सबको यहाँ पे, मैं जैसे मूवमेंट दे रहा हूँ इसे? यस सर, है ना? तो जो ये पोर्शन है, ये जो पोर्शन दिख रहा है दोनों का कॉमन पोर्शन, उसके लिए हमको वॉल्यूम फाइंड करना है। ओके, तो यहाँ पे मैंने जो ड्रॉ किया है
उसी में मैंने सिर्फ आपको शेप दिखाने के लिए किया है, बाकी तो जो फिगर है एक्चुअली वो उन्होंने बताया ऐसे कि z is equal to 0 है तो एक्स वाई प्लेन में ही रहेगा, अंडरस्टैंड गॉट इट? लेकिन दोनों ही दोनों एक्सिस पे आएगा, देखो यहाँ पे डन है ना, क्लियर एवरीबॉडी? ओके, सो यहाँ पे देखो इस हिसाब से आपका शेप बनेगा। तो यहाँ पे मैंने आपको इसका फिगर 3D फिगर दिखाया। अब नेक्स्ट में हमारे स्क्रीन पे चलते हैं। यस ओके, इज इट विजिबल टू ऑल? तो इस टाइप का कुछ आएगा आपके पास, डन एवरीबॉडी? यस सर। इसके लिए हमको फाइंड करना है सिर्फ, ये तो देखने के लिए, बाकी इसका वॉल्यूम क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। सो हियर वी वॉन्ट टू फाइंड, ऐसे करके हम स्टार्ट करेंगे, वी वॉन्ट टू फाइंड वॉल्यूम कॉमन टू द सिलेंडर, x square plus y square is equal to a square and x square plus z square is equal to a square. Okay. अब यहाँ पे वॉल्यूम की फॉर्मूला आप दोनों ही दोनों यूज कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं 3 से जाऊँ और 2 से जाऊँ, दोनों का आपको मैं दिखाऊंगा। तो यहाँ पे v ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर v dv होगा कि नहीं मेरे पास? यस और नो एवरीबॉडी? यस सर। यस सर। ओके, अब यहाँ पे देखो ट्रिपल इंटीग्रेशन, यहाँ पे डीवी में मैं फिक्स कर रहा हूँ dz dy dx। ओके, तो यहाँ पे मेरा ऑर्डर फिक्स हो गया dz dy dx। तो पहले मुझे किसकी लिमिट्स लिखना पड़ेगा? z है ना। अब यहाँ पे देखो सिमेट्रिसिटी मुझे यूज करना है, तो कैन आई राइट यहाँ पे 8 में लिख सकता हूँ कि नहीं यहाँ पे तीनों के लिए? yes, yes. ओके, तो यहाँ पे हम तीनों के लिए अगर यहाँ पे लिखे तो क्या होगा देखना यहाँ पे। ओके, कैसे 2 आया, 8 आया, तो यहाँ पे इस हिसाब से इसके लिए 2, इसके लिए 2 और इसके लिए 2, तो टोटल 2 × 2 = 4, 4 × 2 = 8, इस हिसाब से यहाँ पे मैंने 8 लिखा हुआ है। एवरीबॉडी अंडरस्टैंड? यस सर। अब जैसे ही मैंने यहाँ पे सिमेट्रिसिटी यूज किया, तीनों का लोअर लिमिट फिक्स हो जाएगा 0, 0, 0, क्योंकि मैंने आधा कर दिया ना, हाफ। ओके एवरीबॉडी, अगर yes, पता चल रहा है तो यहाँ से भी आप देख सकते हो z इज इक्वल टू होगा प्लस और माइनस स्क्वायर रूट a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर होगा। ओके, तो यहाँ पे उसका नेगेटिव पॉजिटिव दोनों साइड आपको लेना पड़ेगा। अगर आप हाफ ले रहे हो तो 0 टू स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर। सो इज इट ओके? आर यू अंडरस्टैंड स्टूडेंट? आर यू अंडरस्टैंड? Yes, sir. Yes. Okay, तो यहाँ पे y की मुझे बताओ, चलो y की लिमिट क्या होगी? अंडर रूट a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर। हाँ, 0 टू अगेन स्क्वायर रूट a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर, वही का वही लिमिट आएगा? Yes, sir. Okay, और x के लिए? A. 0 टू a, क्योंकि यहाँ पे दोनों में आप देखेंगे तो x square is equal to x square after projection आपके पास बचेगा, so x is equal to plus or minus a बचेगा, है ना, तो 0 टू a हो जाएगा। so we have 8 integration 0 टू a, 0 टू square root a square minus x square, 0 टू square root a square minus x square dz dy dx, is it okay everybody? do you understand? Yes, sir. Okay, so 0 to a, 0 to square root a square minus x square. Now, if you find the integration of z, so z yahan pe 1 ka integration z ho jayega, 0 to square root a square minus x square ho jayega, aur yahan pe dy dx ho jayega. Okay, so yahan pe dy dx ho gaya. Ab isko main agar achhi tarike se likhu to mera v ho jayega 8 integration 0 to a, 0 टू स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर एंड यहाँ पे स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डीवाई डीएक्स हो जाएगा। सो इफ यू वांट टू स्टार्ट विथ डबल इंटीग्रेशन तो आपका एग्जांपल यहाँ से स्टार्ट होगा। इज इट क्लियर एवरीबॉडी? यस सर। है ना, क्योंकि यहाँ पे देखो z की वैल्यू आपने सब्स्टिट्यूट कर दिया, z स्क्वायर रूट ए स्क्वायर माइनस
x पर, लेकिन यहाँ पे अगर आपने उसका 2 काउंट नहीं किया तो पर भी प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे ट्रिपल इंटीग्रेशन से ही स्टार्ट किया। डू यू अंडरस्टैंड? यस सर। एवरीबॉडी गॉट इट व्हाट आई वांट टू से? सबको पता चला? ओके, तो यहाँ पे अगर डबल इंटीग्रेशन से स्टार्ट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, लेकिन डोंट फॉरगेट टू राइट यहाँ पे 8 है ना, अगर आपने 0-0 से लिया है तो। अगर 0-0 से नहीं लिया है, माइनस ए टू ए लिया है, यहाँ पर भी माइनस स्क्वायर रूट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर टू, यहाँ पे पॉजिटिव स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर लिया है, तो डोंट फॉरगेट टू राइट 2 हियर, क्योंकि आपने जेड का सिमेट्रिसिटी यहाँ पे ऑलरेडी यूज कर दिया है। अंडरस्टैंड एवरीबडी? ओके, तो यहाँ पे 8 मैं एज इट इज रखता हूँ, 0 to a। अब यहाँ पे मुझे इसके लिए सॉल्व करना है, तो ये तो अभी हमने किया था, स्क्वायर रूट ऑफ स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर की फॉर्मूला किया था ना अभी हमने। सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट, याद है या भूल गए? Yes, you are all live. Yes, very good. यहाँ पे देखो dy है तो मैं कैसे x को सॉल्व कर सकता हूँ? Everybody understand? क्योंकि पूरा constant हो जाएगा। हाँ, ये तो उसके लिए पूरा constant हो जाएगा। Very good, everybody, very good. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे 1 आ गया, so फिर 1 का integration हो जाएगा y, and यहाँ पे 0 to a square minus x square, और यहाँ पे dx. ओके, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट स्क्वायर माइनस एक्स पर कॉन्स्टेंट है, और यहाँ पे 1 का इंटीग्रेशन y हुआ, एंड 0 टू स्क्वायर रूट स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। नाउ हियर 8, यहाँ पे 0 टू ए हो गया, यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, और इसका अगर आप सॉल्व करेंगे तो एक दूसरा स्क्वायर रूट ऑफ स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस 0 होगा, तो उसको हम इस हिसाब से लिख देंगे। ओके, नाउ यहाँ पे तो टोटल स्क्वायर हो गया, दैट मीन्स 802 ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एंड यहाँ पे डी एक्स हो गया। ओके, अब इसको तो सॉल्व करना बहुत इजी है, ए स्क्वायर इंटू एक्स हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब बाई 3 हो जाएगा। यहाँ पे वी हैव एक्स क्यूब बाई 3, 0 to a। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो 8 यहाँ पे एक क्यूब माइनस एक क्यूब बाई 3 माइनस यहाँ पे 0 पे तो दोनों ही दोनों 0, सो यहाँ पे 8 है ना, और फिर यहाँ पे मुझे मिलेगा एक क्यूब, दैट मीन्स 2 बाई 3 एक क्यूब, तो कहीं गड़बड़ किया, 2 एक क्यूब बाई 3, यस कहीं गड़बड़ किया। इज देर एनी प्रॉब्लम हियर? देखो कहाँ प्रॉब्लम हुआ, कोई बताएगा मुझे या नहीं हुआ है? सही हुआ है, बराबर है, सही है। ओके, आई एम वेरीफाइंग दिस, सो 8 इंटू 2 दैट मीन 16 बाई 3 ए क्यूब, सो दिस इज योर फाइनल वॉल्यूम ऑफ द कॉमन रीजन। जो भी यहाँ पे कॉमन रीजन है, यहाँ पे इतना उसका ये वॉल्यूम मिल गया हमको। क्लियर एवरीबडी? इज देर एनी डाउट, एनी क्वेश्चन इन दिस एग्जाम्पल? No doubt, sir. Okay. No, sir. So, in our classwork, there are only 2 examples. But if you want to solve this type of examples, so go through the practice work example. Okay? Practice work example देखना, और उसमें कहीं पर भी मुझे doubt है, आपको doubt है, तो you can contact me anytime. Okay? Everybody, understand? Sir. Okay. Now, we are going to discuss about the our next class. So is there any doubt, any question in volume? Anybody? No doubt, sir. Okay. No, sir. I no, want sir. Confirmation from all the students. Please confirm yourself. No, sir. No, sir. Okay. No, sir. Thank you. No, sir. Thank you. No, sir. Thank you for your confirmation. Now we go for the next topic, and it is the improper integral. So you can see on your screen. So next topic is 5.1 and 5.2 improper integrals. Okay, वो इसी का part है। मैंने जब ये unit start किया तब आपको बताया था कि ये जो first है 5.1 and 5.2 हम last में discuss करेंगे। Yes or no? बोला था ना? Yes sir. Okay.
सो कुछ इंटीग्रेशन जो होते हैं वो इम्प्रॉपर फॉर्म में होते हैं. इम्प्रॉपर फॉर्म में मीन्स थोड़ा उससे अलग, जो इतना भी हमने डिस्कस किया उससे थोड़ा डिफरेंट वे में होता है. वो डिफरेंट वे क्या है, सो वी विल डिस्कस इन दिस टॉपिक. सो यहाँ पे देखो, इन मोस्ट ऑफ द एप्लीकेशंस ऑफ इंजीनियरिंग एंड साइंस देयर अकर्स स्पेशल फंक्शंस. मीन्स इसमें स्पेशल फंक्शन इन्वॉल्व है, लाइक गामा एंड बीटा फंक्शन वी विल डिस्कस इट, विच आर एन एरर फंक्शन ऑल्सो वी विल डिस्कस, विच आर इन द फॉर्म ऑफ इंटीग्रल्स विच आर ऑफ स्पेशल टाइप इन विच द लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन, उसका जो लिमिट्स है वो लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन आर इनफाइनाइट, मीन्स वो इनफाइनाइट हो सकता है, और द इंटीग्रैंड बिकम्स अनबाउंडेड, मीन्स वो इंटीग्रैंड जो है उसका वो वहां पे डज नॉट एग्जिस्ट हो सकता है, मीन्स अनबाउंडेड हो सकता है विद इन द लिमिट्स, जो भी लिमिट्स है ऐसे. तो सच टाइप्स ऑफ इंटीग्रल्स आर नोन एज इम्प्रॉपर इंटीग्रल्स. तो अगर यहाँ तक फोकस करें तो इम्प्रॉपर इंटीग्रल की डेफिनेशन इसी में बता दिया है उन्होंने कि फॉर एग्जांपल आपके पास ऐसा कोई इंटीग्रेशन है जिसमें एक लिमिट नेगेटिव है एक लिमिट बी है, तो ये भी इम्प्रॉपर होगा कि नहीं, यस और नो? यस. ओके, प्लीज म्यूट योरसेल्फ. यस, थैंक यू. ओके, अब दूसरा अगर इस टाइप का है तो यहाँ पे मेरे पास ए है, यहाँ पे इंफिनिटिव है, तो इज दिस इम्प्रॉपर इंटीग्रल? यस और नो? यस. ओके, एंड थर्ड जो यहाँ पे बोला गया है कि फॉर एग्जांपल ऐसा मेरे पास है माइनस वन टू वन वन अपॉन एक्स डीएक्स, सो इज इट इम्प्रॉपर इंटीग्रल? क्यों? क्योंकि थर्ड कंडीशन में क्या होना चाहिए, जो उसका इंटीग्रांड है, यहाँ पे इंटीग्रांड कौन है, वन अपॉन एक्स है, तो वन अपॉन एक्स कहीं ये माइनस वन टू वन के बीच में कहीं इनफाइनाइट बन रहा है? एवरीबॉडी, हाँ, कौन सी वैल्यू के लिए इनफाइनाइट बन रहा है? जीरो. यस, मीन्स मैं ऐसा बोल रहा हूँ जो रिपीट करने के लिए बोल रहे थे उनके लिए, माइनस वन टू वन वन अपॉन एक्स डी एक्स, तो ये जो वन अपॉन एक्स इंटीग्रांड है इज इट बिकम इंफिनिटी बिटवीन माइनस वन टू वन? यस, है ना, वो इंफिनिटी बनेगा ना x इज इक्वल टू जीरो के लिए, तो ये भी इम्प्रॉपर हो जाएगा. मीन्स अगर इंटीग्रांड भी अनबाउंडेड हो जाता है, मीन्स इनफाइनाइट बन जाता है, तो उसको भी आप इम्प्रॉपर बोल सकते हो. तो यहाँ पे देखो, थ्री टाइप्स के इम्प्रॉपर इंटीग्रल्स मैंने यहाँ पे आपको दिखाए, तो वही हमारे इम्प्रॉपर का डेफिनेशन है. ओके, तो यहाँ पे देखो डेफिनेशन, द इंटीग्रल्स ऑफ द फॉर्म ए टू बी एफ ऑफ एक्स डी एक्स इज सेड टू बी इम्प्रॉपर इंटीग्रल इफ वन और बोथ, मीन्स अगर ऐसे है माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी, देन यू कैन ऑल्सो से दैट इट इज इम्प्रॉपर. ओके, सो वन और बोथ लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन आर इनफाइनाइट, फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, फंक्शन एफ ऑफ एक्स, जो भी आपने फंक्शन लिया इंटीग्रांड लिया है, बिकम्स, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स इंटीग्रांड है, बिकम्स इनफाइनाइट एट द एंड पॉइंट्स ऑफ द इंटरवल और at a point within the interval of integration. So these type of integrations are known as improper integrals. So is there any doubt, any question, student? No doubt, sir. No doubt? Anybody? If you have doubt, please discuss with me. No doubt. What about no doubt, sir. Okay. ओके, अब यहाँ पे देखो, इसमें टू टाइप्स के इम्प्रॉपर इंटीग्रल्स डिफाइन करके दिए गए हैं. तो फर्स्ट जो, अगर लिमिट पे अगर आप कॉन्सेंट्रेट करते हो, लिमिट्स के बारे में आपको चेक करने के लिए बोला है, तो उसको बोलते हैं टाइप नंबर वन. ओके, और अगर इंटीग्रांड के लिए अगर आप चेक करते हो और चेक करने के लिए आपको बोला गया है, तो उसको बोलते हैं टाइप नंबर टू. सो इम्प्रॉपर इंटीग्रल ऑफ टाइप वन मीन्स विथ लिमिट्स, और इम्प्रॉपर इंटीग्रल्स ऑफ टाइप टू विद द इंटीग्रांड. तो यहाँ पे मैं एक आपको एक फाइल मैंने ओपन किया है, लेकिन अब तक हुआ नहीं है, वो हमारे यूनिट का फुल फाइल है, यूनिट नंबर फाइव का. उसमें दो टाइप है, जो उसमें एग्जांपल भी है, वो भी आपको दिखा देता हूँ. ओके, बट उससे पहले हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अभी ओपन हो रहा है, जिससे ओपन होता है आई विल डिस्कस विथ यू.
ओके तो इम्प्रॉपर इंटीग्रल में अभी कोई किसी को भी डाउट एनी क्वेश्चन नो सर नो सर वन मिनट नो सर